हेलो फ्रेंड्स जदि आप मोबाइल जो स्पीकर देसी जदि स्पीकर साउंड आसवा कम ही कि स्पीकर साउंड ही आसुनी आसी फ्री मुझे बसैबी केमी आप ठीक करें मोबाइल एमती किसी हिडन सेटिंग्स अच्छी जैसे आप सेटिंग निश्चय मोबाइल करने जिते आप नुआ नुआ फोन नहीं जमी बहुत जोर रे साउंड आसूला ठीक सेमती हो जदि आप मोबाइल स्पीकर ठीक रे साउंड आसुनी कि बहुत कम साउंड शुणा मिलूँ तो आप प्रॉब्लम को ठीक करेंगे मोबाइल एमती किसी हिडन सेटिंग्स देती जहाँ करी जदि आप जानापी चाहते केमी आप निज मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करेंगे तो यहाँ से फ्री को शेष पर्यटन देखूँ वीडियो स्टार्ट करवा आगर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करें पाखे बेल आइकन टीपी ऑल सिलेक्ट करने को जमारू भूलें ना। आसतु फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी फोन रे सेटिंग्स ओपन करी सेटिंग आसला स्क्रोल करके तलक आसवे तले देखिए ऑप्शन अच्छे साउंड एंड वाइब्रेशन यही ऑप्शन आपको सब मोबाइल देखा मिले साउंड्स एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करेंगे तापर ये चेक करेंगे आप मोबाइल ये म्यूट रे कि वाइब्रेशन तो सेट नहीं जदि ये म्यूट कि वाइब्रेशन सेट थो स्पीकर साउंड आसेनी और आप भावती जे स्पीकर खराब हो गला मोबाइल किसी प्रॉब्लम ही किंतु जदि ये आप म्यूट कि वाइब्रेशन सेट रखिथे तो स्पीकर साउंड शुणा मिल न था स्पीकर साउंड आसेनी ठीक अच्छे तो ये कौन करेंगे साउंड रे सिलेक्ट करेंगे ठीक अच्छे जदि म्यूट कि वाइब्रेशन अच्छी ताले साउंड रे सिलेक्ट करेंगे इसे कौन हम स्पीकर साउंड शुणा मिल बेले बेले सेटिंग कौन हुए ना ये भूल रे म्यूट कि वाइब्रेशन सेट है जो स्पीकर साउंड आसेनी तो साउंड रे सिलेक्ट करके रखिए तापर स्क्रोल करके तलक आसवे तले देखिए ऑप्शन अच्छी साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए ऑप्शन क्या मिले डॉल्बी एटम्स ये सेटिंग बंद थी ये सेटिंग को ऑन करेंगे जमी ये हूँ मोर गोटे सस्ता फोन जो सेटिंग ऑन करने ऑप्शन ना कि जदि आप महंगा फोन यूज करुवे ताल ये आपको डॉल्बी आइटम्स देखा मिले सेटिंग को ऑन करने ठीक अच्छे तापर तले देखिए ऑप्शन अच्छी एड ऑफ साउंड ये सेटिंग डायरेक्ट ऑन करेंगे एड ऑफ साउंड रे क्लिक करेंगे ये सेटिंग ओपन होपर ये एड ऑफ साउंड ये सेटिंग को ऑन करेंगे यही सेटिंग ऑन कलापर तले देखिए नो बूस्ट कि अंडर 30 इयर्स ओल्ड रे सिलेक्ट तो ये कौन करेंगे ओवर 60 इयर्स ओल्ड सिलेक्ट करेंगे इससे कौन हम स्पीकर ठीक ठाक साउंड शुणा मिले ये हूँ सेटिंग ये एज हिसाब से साउंड को बढ़े दिए जमी कि आप समस्त जानते एज हो गला शुणवार शक्ति कमी जाए बहुत कम शुणा जाए एमती जदि ये आप ओवर 60 इयर्स ओल्ड सिलेक्ट करेंगे ताल एज हिसाब से साउंड बहुत गुणा बढ़ी स्पीकर साउंड ठीक अच्छे यही सब सेटिंग थे करने देखिए स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम थिला ठीक हो स्पीकर आपको ठीक ठाक साउंड शुणा मिले जदि आप सब सेटिंग कर स्पीकर साउंड शुणा जाऊनी तो कौन करेंगे प्ले स्टोर को आसवे सर्च रे क्लिक करेंगे ये सर्च करने वॉल्यूम बूस्टर सबुठ ऊपर आपको ये एप्लिकेशन क्या मिले वॉल्यूम बूस्टर यही ऐप इंस्टॉल करने मुझे आपको रेटिंग चेक करके देखे दूसरी 4.3 रेटिंग आप देखिपुं 5 कोटी अधिक लोक डाउनलोड कर सारी ठीक अच्छे तो ये ऐप इंस्टॉल करने तापर ऐप ओपन करेंगे यही परमिशन अलाउ करेंगे ऊपर देखिए ऑप्शन अच्छी वॉल्यूम ये हूँ आपन फोन वॉल्यूम यहाँ को आप फुल करेंगे जमीक मुझे देखे दूसरी ये देखुं फोन वॉल्यूम 100% सेट करने तले ऑप्शन अच्छी बूस्ट कौन करेंगे ये बूस्ट डायरेक्ट फुल करेंगे प्रथम ये 10% रखिए तापर निश्चय मोबाइल रे म्यूजिक कि वीडियो प्ले करके शुणे देखिए स्पीकर साउंड आपको ठीक शुणा मिले जदि तथापि लगुच आप स्पीकर कम साउंड आसूसी तापर कौन करेंगे 20% रखिए कि डायरेक्ट फुल करेंगे एवं देखिए स्पीकर आपको ठीक ठाक साउंड शुणा मिले जदि आप सब सेटिंग को निश्चय मोबाइल करने ताले स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम थिला सब प्रॉब्लम ठीक हो जिते आप नुआ फोन नहीं स्पीकर जमी आपको साउंड शुणा मिलूला ठीक सेमती शुणा मिले आप फोन स्पीकर नुआ हो जदि आपको फ्री भल लगा फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।